अभी गाइस हम लोग कुछ प्लान बना रहे हैं। अजीत प्लान बता दो थोड़ा सा। तो गाइस हम लोग सुमित भाई के ऊपर छोटा सा प्रैंक करने वाले हैं। प्रैंक इधर आइए। एलोवेरा वाला प्रैंक। ओह तो गाइस एलोवेरा तोड़ लिए हैं। गाइस को बता दिया जाए क्या करोगे? नहीं नहीं अभी देखने दो ना, एलोवेरा से कौन सा प्रैंक होता है। अच्छा, थोड़ा हाथ लगाओ अपना। कौन सा हाथ लगाओगे? दाहिना वाला। तो दाहिना वाला इधर करो, हमको लग रहा है पता चल जाएगा। तो गाइस हम लोग प्लान एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं। अभी यहाँ बुला रहा है, पहले बुलाओ फोन करो कोई सुमित भाई बुलाओ। को। तो गाइस प्रैंक सारा तैयार हो गया है। अब बस सुमित भाई के पास फ़ोन करते हैं, उसके बाद उनको बुलाते हैं। थोड़ा दिखा देना अपना हाथ। हाँ, अपना हाथ दिखाई दे रहा है नीटा पोटा वाला। हेलो सोमो, सोमो सुत्ता लौटेगा नहीं, जल्दी आओ है बस और ये लगे हमको नलब सबका बाटी काम बा। गाइस अब आप छुपा ले रहे हैं फोन। छुपा, अरे कोई दिक्कत नहीं, हम बताएंगे अभी। उसके मोबाइल से हम ब्लॉगिंग करेंगे तो अपना रख लेना, ठीक है? हाँ। गाइस इस प्रैंक का नाम है नेटा प्रैंक। नीटा पोटा प्रैंक। हाँ ठीक है। A few moments later. तो हेलो गाइस, आज का ब्लॉग है कुछ तड़कता भड़कता रहेगा क्योंकि हम लोग आ चुके हैं। टॉपिक छोड़ यार, हम लोग आ चुके हैं, बस यही बहुत बड़ी बात है गाइस। अजीत आवाज आ रहा है भाई बहुत है। हाँ ब्लॉग में कम है गाइस, सारे भाइयाँ एक साथ हैं आज। कुणाल भाई हैं, किल्ली दे उड़ गई। कुणाल भाई, सुमित भाई और ये देवरा भाई। ओ पिताजी। ओबे साले एलोवेरा नेटा पोटा थोड़ी पूछ लेते। कहाँ से एलोवेरा पहला तो ले ले हल्का प्रैंक करे करती। हाँ प्रैंक। कुणाल भाई जल्दी हुआ था क्या? गैस प्लान था क्या इनका? हमें लगा था अबे नेटा पोटा चाटा लाई लगा था यार। एलोवेरा तो ले ले बंदर बनाए। कहाँ बनोला? अरे एलोवेरा बनना नहीं बनी, बहुत लगा ले पैसे कह के कि पोटा है। अच्छा एक बात कह दीजिए यही ना लगा ही दे यार। खींचली है गूगल कोके ना आया इले तनी रियलिस्टिक के लिए चक्कर मार दली सही में। ए तनी से चल के सही में क्या यार। तो गाइस छोटा सा प्रैंक हुआ है सुमित भाई के ऊपर, लेकिन तो कुछ रिएक्शन नहीं हुआ इनका। जान गया है एलोवेरा है। हाँ तो गाइस छोटा सा प्रैंक था लेकिन तो कामयाब नहीं हुआ लग रहा है।